दोस्तों आज देखते हैं किस देश की कार इन गोलों के अंदर से उस पार तक पहुंच पाती है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बारी आती है चीन की कार। लो भाई, इसका तो इधर ही काम तमाम हो गया। अब बारी आती है रूस की कार। इसका तो इधर ही चटनी बन गया। अब बारी आती है पाकिस्तान की कार। इसका तो लापड़े पापड़े हो गया। लास्ट में बारी आती है इंडिया की। क्या इंडिया की कार जीत पाएगी? लेकिन उसे आगे देखने से पहले रुक जाओ बेटा, वीडियो को ऊपर मत करो। इसे तुम अपने कोमल हाथों से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना मेरे। अरे भाई, और हमारे इंडिया की कार ने तो जबरदस्त जंप लगाई और जीत अपने नाम कर ली।